ये क्या पी रहा है? अरे अमीरों के शौक हैं ये। तो तू क्यों पी रहा है? एक तो भैया ये नहाने का सिस्टम साला हमारी समझ में तो आ नहीं दिया। अब जिस शब्द के पीछे भी ना है आगे भी ना है, फिर ये दुनिया बीच वाले हाँ पे क्यों तुली पड़ी हुई है? एक कप टी तुमने हमें दी, हमने पी ही। सारे काम मुझसे करवा कर मुझे ही कामचोर कहते हैं सब। आज मेरी एक्स का कॉल आया और उसने माफी मांगी, बोली सॉरी गलती से कॉल लग गई। ज्योति नाम था उसका, बत्ती बुझा के चली गई।